हाय मोना निकी आज मैं बनाऊँ कटलेट। चलो तो वीडियो स्टार्ट करिबा। फास्ट पकेबा कोबी, फास्ट पकेबा कॉर्नफ्लावर, तापर पकेबा बेसन, तापर पकेबा सॉल्ट, तापर पकेबा रेड चिली, तापर हमें हल्दी ऐड करिबा, तापर हमें मसला ऐड करिबा, तापर हमें मिक्स करिबा। तापर टिके पानी देकी मिक्स करिबा। तापर टिके फूड कलर ऐड करिबा। तापर हमें मिक्स करिबा। तापर हमें भलसे मिक्स करिबा। तापर को मैरिनेट करिकी देखो तो केमती शेप दिया होजी गोल गोल शेप। तापर हमें 30 मिनिट्स पर फ्राई करिबा। तापर चलंतु फ्राई करिबा। तापर हमें गोल गोल शेप दबा। देखो तो गोटे साइड केमती हे गलानी। आउटे साइड फ्राई गले काढ़ी दबा। एबे रेडी होला बे काढ़ी दबा। देखो तो केमती क्रिस्पी हेची। देखो तो केमती डिलीशियस देखाउची। मु जाउची टेस्ट करिबी। आपण मने भल लागिले लाइक से सब्सक्राइब करिबे। मु रहूची जय जगन्नाथ।